गड़खरद जगन्नाथ मंदिर चतुर्थ वार्षिक महायज्ञ अनुष्ठित होती। जगन्नाथ मंदिर महायज्ञ अवसर में पूजा पाठ होम यज्ञ आदि कार्यक्रम शांति श्रृंखला सहित समापन होती। अंचलवासी तथा मंदिर परिचालना कमिटर सदस्य मैंने मंदिर परिसर में उपस्थित रही समस्त कार्यक्रम सुरुखुरे संपादन करछन्ति। भक्त श्रद्धालु मैंने प्रभु कृपा लाभ करने सहित जगन्नाथ प्रेमी मैंने उपस्थित रही। जगन्नाथ महाप्रभु महायज्ञ रीतिनीति अनुसार समस्त कार्य समापन होती। सन्धार महायज्ञर पूर्णाहुति कार्यक्रम सरी यज्ञ मंडप में ब्राह्मण मंत्र पाठ कर पूर्णाहुति कार्य करथिया बेले पूर्णाहुति शताधिक भक्त श्रद्धालु मानकर भिड़ जमीला। जगन्नाथ मंदिर परिसर में भक्तिमय परिवेश सृष्टि होती। शेष में भक्त श्रद्धालु मैंने जगन्नाथ प्रसाद सेवन कर। निराकार मोबाइल टीवी।